जी जिम में पहुंच गए हैं और ये पहले तो आप व्यू देख लें जिम का। ये जिनसे इन्होंने ट्रैक मंगवाया था, अभी मैं ये सीधी करके, ताकि जो बेल्ट इधर उधर भागता है ना, आउट हो जाता है, तो ये इसलिए ट्रैक पर ये हमने बेल्ट बिल्कुल मुकम्मल फिट कर दिया है और ये ओके हो गई है। अभी हम इस पे वॉक करके, इसका कवर रख के फिर इस पे वॉक करते हैं और वॉक करके आपको मुकम्मल वीडियो दिखाते हैं। जी अस्सलामु अलैकुम, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल एंड न्यू ब्लॉग। उम्मीद है कि आप ठीक ठाक होंगे, मज़े में होंगे और फिट फाट होंगे। मैं भी मज़े में हूँ और फिट फाट हूँ। जी आज का जो व्लॉग है वो है, एक ट्रेडमिल को हमने फिक्स किया है, उसमें बेल्ट लगाया है और उसमें न्यू बेल्ट डाला है और उसकी व्लॉग में आपको आज बताऊंगा। वो है LQ की मशीन है और उसका बेल्ट चेंज हुआ था, वो चल नहीं रही थी तो मसला कर रही थी, तो उसका न्यू बेल्ट डालना है। तो मैंने सोचा कि व्लॉग बना लिया जाए, क्योंकि कल मैं व्लॉग नहीं बना सका क्योंकि तबीयत भी ठीक नहीं थी मेरी, और तबीयत की वजह से मैं फिर गया भी नहीं कहीं और घर पे रहा, और लाइट भी नहीं थी, जिसकी वजह से व्लॉग अपलोड नहीं कर पाया। आज मैं व्लॉग अपलोड करूँगा, तो मैंने सोचा कि व्लॉग भी बना लिया जाए और साथ साथ अपने व्यूअर्स को दिखाया जाए कि LQ मशीन का बेल्ट कैसे चेंज होगा, वो कैसे फिक्स होगा और वो कौन सी मशीन है, उसमें कितना बड़ा बेल्ट है और कैसे उसका ट्रैक पे फिट होगा, पूरी मशीन खुल के फिट होगा। और साथ में छोटा सा जिम भी है, वो आपको जिम का भी विज़िट करा दूंगा। उस जिम में ही वो ट्रेडमिल पड़ी हुई है LQ की, तो मैंने सोचा कि व्लॉग भी बना लिया जाए, साथ साथ जिम की जो मशीन है उसको फिट भी कर दी जाए, क्योंकि वो खोली भी थी और उसका बेल्ट आज आ गया है। तो आज व्लॉग भी बन जाएगा और साथ साथ ये काम भी हो जाएगा। तो जो मेरे चैनल पे न्यू आए हैं वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले, बेल आइकन को ऑल पे कीजिएगा, ताकि मेरी नई आने वाली वीडियो के तमाम नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें और अपडेट मिलती रहे। आप कमेंट वगैरह कर नहीं रहे आजकल और लाइक भी नहीं कर रहे, तो कोशिश करें लाइक और कमेंट जरूर करें और शेयर जरूर करें वीडियो को मेरी, ताकि लोगों को भी पता लगे। बाकी कल के लिए कल का एक दिन मिस हो चुका है, डेली व्लॉग नहीं डल पाया, कल एक व्लॉग नहीं डल पाया, आज एक व्लॉग अभी डलेगा इंशाल्लाह, फिर डेली रूटीन में व्लॉग मिलता रहेगा, क्योंकि तबीयत आउट हो गई थी जिसकी वजह से नहीं डाल पाया। और फिर लाइट ने गई हुई थी सुबह से, और वो रात को तकरीबन 12-1 बजे लाइट आई है, जिसकी वजह से व्लॉग नहीं बन पाया था और ना अपलोड हो पाया था, एडिट वगैरह भी नहीं कर पाया था क्योंकि मोबाइल चार्ज नहीं था, तो ये वजह थी। तो आज मोबाइल भी चार्ज है और चलते हैं उधर जिम में, और जिम में जाके आपको दिखाते हैं जिम की में जो मशीन है उसको फिट वगैरह करते हैं, उसको फिक्स करके मुकम्मल रेडी करके आपको जैसे वो बेल्ट फिट होगा उसकी एक एक चीज़ आपको बताऊंगा, कैसे वो बेल्ट फिट होता है, सब डिटेल के साथ ये वीडियो में, इस व्लॉग में आपको बताऊंगा। चलें फिर जुड़े रहेगा और स्टार्ट करते हैं। मैं रेडी तो हो गया हूँ, बस यहाँ से हम निकलते हैं और आपको रास्ते में मिलते हैं। 2000 years later. जी हमने ये बेल्ट ले लिया और बैग भी ले लिया, अब हम निकलते हैं रास्ते में और जिम की तरफ जाते हैं जहाँ बेल्ट लगाना है। तो सोचा कि ब्लॉग को कंटिन्यू कर लें। अभी निकल के रास्ते में भी आपको दिखाते हैं
और ये अब बाइक पे बैठ के पैर पकड़ लिया है और बैग आगे लगा लिया था। अभी हम जिम में पहुंचते हैं। जी जिम में पहुंच गए हैं और ये पहले तो आप व्यू देख लें जिम का। ये एक रूम में है और ये दूसरा रूम है। इसमें भी मशीनें पड़ी हुई हैं, बेंच वगैरह पड़े हुए हैं और वॉकर पड़ी हुई है। बाकी एक ये विंग वाली पड़ी हुई है मशीन। ये पूरा मुकम्मल आप व्यू देख लें जिम का। ये योगा के लिए रूम है। ये आप ट्रेडमिल है जिसका बेल्ट वगैरह चेंज करना, और ये साइकिलें वगैरह टोटली पड़ी हुई हैं। सारी दोनों LQ मशीनें हैं। और ये बाहर का रूम है जिसमें योगा क्लासेस होती है। बाकी आपको मशीन भी दिखाता हूँ। ये मशीन है जिसका बेल्ट चेंज करना है, ये LQ है। अभी इसको हम इसका ट्रैक भी आया हुआ है, ट्रैक भी दिखाते हैं, न्यू ट्रैक है। और ये देखिए पूरा ओपन किया हुआ है। ये ट्रैक पड़ा हुआ है जो कि लगाना है, इसके साथ बेल्ट भी लगाना है। ये आप देख लें, इसमें मोटर लगी होती है, इसमें कार्ड वगैरह का कोई सिस्टम नहीं है। ये LQ कहलाती है। और अभी फिटिंग करना भी स्टार्ट करते हैं। पहले ये आप दूसरे रूम का जो पहले मैंने ससरी आपको दिखाया था, लेकिन अभी आपको क्लियर ये इसमें दिखाता हूँ कि कौन कौन सी मशीनें इसमें पड़ी हुई हैं और क्या क्या है। ये बेंच वगैरह और ये बॉल वगैरह, योगा बॉल होती है, ये पड़ी हुई है। आगे आपको ट्रैक का जो पट्टियाँ लगी हैं वो भी दिखाता हूँ, उसकी चेंजिंग करनी है। ये अभी ट्रैक की पट्टियाँ उल्टी लगाई हुई थी जिनसे इन्होंने ट्रैक मंगवाया था। अभी मैं ये सीधी करके, ताकि जो बेल्ट इधर उधर भागता है ना, आउट हो जाता है, तो ये इसलिए ट्रैक पे वो लगाते हैं रोकने के लिए, ताकि बेल्ट इधर उधर ना भागे। तो अभी इसकी सेटिंग कर रहा हूँ। सेटिंग करने के बाद ये असल में उल्टी लगाई हुई थी, अभी इसको सीधी करके लगाया ताकि बेल्ट सेंटर में रहे, आउट ना हो। उसकी अभी सेटिंग करके आगे फिर इसमें बेल्ट डाल के, और बेल्ट डाल के फिर पिछला रूलर डालेंगे। वो डालने के बाद इसको ट्रैक को फिट करेंगे। बाकी हमने बेल्ट डाल दिया था और ट्रैक को लगा दिया था, ऐसे ही रख दिया है। अभी नट नहीं टाइट किया। अभी हम इसका पिछला रूलर डाल रहे हैं इसको, क्योंकि ये आपको बताया था कि इसका पिछला रूलर लगेगा और फिर ये अगला इसका रूलर लगेगा, क्योंकि ये LQ में ये सेटिंग होती है। अगर हम अगला रूलर लगा देते तो ये पिछला रूलर फिट नहीं होता, क्योंकि इसका गैप जो है पीछे से चलता है। और अब ये अगला रूलर की बारी आ गई है, क्योंकि ये मोटर से बेल्ट तो अभी हमने हटा दिया है। ये बिठाएंगे अभी इसको, बाद में इसके ऊपर बेल्ट चढ़ाएंगे। ये रूलर ऐसे फिट होगा। उसके बाद ये फिट हो गया है। अब इसकी सेटिंग करना बाकी रह गई थी, बेल्ट को टाइट करना। अगला रूलर लग गया था और वो बेल्ट भी चढ़ा दिया था मैंने। बाकी अभी इसकी पीछे से सेटिंग कर रहा हूँ ताकि ये बेल्ट जो है सेंटर रहे और ये टाइट हो जाए, ताकि स्लिप ना मारे। और जब ये टाइट हो जाएगा तो ये स्लिप भी नहीं मारेगा और मोटर पे काबू रहेगा। और ये जो हमने ट्रैक के पीछे जो पट्टियाँ लगाई थी वो इसलिए लगाई थी कि बेल्ट जो है वो सेंटर में रहे, इधर उधर ना भागे। वो पट्टियाँ जो है वो फिट रहेंगी, सेंटर में रखेंगी बेल्ट को, क्योंकि ये जो इसमें जो सेटिंग है वो सिर्फ पीछे की तरफ है, आगे की तरफ सेटिंग नहीं है रूलर की। तो ये वजह है, इसलिए वो ट्रैक पे पट्टियाँ लगाई हैं। अभी ये ट्रैक का भी नट टाइट कर रहा है दूसरा लड़का मेरा। अभी ये ट्रैक के नट टाइट हो रहे हैं और ये टाइट होने के बाद अब हम इसको मोटर को पे चला के दिखाएंगे बेल्ट को, ट्रैक को। फिर मुकम्मल एक वीडियो भी डालेंगे जब ये ओके हो जाएगी, वॉक करके भी आपको दिखाएंगे इस ट्रेडमिल पे, और आपको पता लगेगा कि ये ओके हो गया है।
और काम ख़त्म होने के बाद ये हमने इसको अगले वाले भी इसके ट्रैक के नट टाइट कर लें ताकि ये ट्रैक जो है फिट हो जाए मुकम्मल तौर पे, कोई मसला ना करे। ये देख लें आप, ट्रैक के बिल्कुल बारीक नट है। ये हमने बेल्ट बिल्कुल मुकम्मल फिट कर दिया है और ये ओके हो गई है। अभी हम इस पे वॉक करके इसका कवर रख के फिर इस पे वॉक करते हैं और वॉक करके आपको मुकम्मल वीडियो दिखाते हैं। ये देखें, हमने इस पे ट्रैक पे कवर इसका आगे से रख दिया है और अभी इस पे लड़का मेरा वॉक कर रहा है। वॉक करके दिखा रहा है कि ये बेल्ट सेंटर में है, कोई मसला नहीं कर रहा। ये आपको मैं अब दिखाता हूँ क्लियर, ये बेल्ट अभी सेंटर में है। One eternity later. काम कंप्लीट हो गया था और हमने बेल्ट वगैरह फिक्स कर दिया था, आपने देखा होगा इस वीडियो में। और आपने देखा होगा वो LQ ब्लैक कलर की थी, उसमें पूरा ट्रैक भी उतरा हुआ था, जो कि नया ट्रैक भी आया हुआ था। ट्रैक फिट करना था, उसके बाद उस ट्रैक में बिठा के बेल्ट फिर उसको फिट करना था। और वो ऐसे फिट नहीं हुआ था, आपने देखा होगा पहले पिछला रूलर लगा था, फिर आगे वाला रूलर लग के फिर उसको फिटिंग किया था। क्योंकि वो LQ में ये होता है कि कुछ LQ होती हैं कि उनका पूरा ट्रैक निकालना पड़ता है, लेकिन ये ट्रैक ऐसा था कि उठा के पूरा ट्रैक उसमें बेल्ट बैठा के फिक्स करके फिर पिछला रूलर लगाना था। क्योंकि अगर अगला रूलर लगाते तो ये फिट नहीं होता, इसलिए पिछला रूलर पहले लगता है और अगला फिर रूलर लगता है। बाकी जो नॉर्मल ट्रेडमिल होती हैं उसमें अगला रूलर लगा के फिर पिछला रूलर लगाया जाता है, लेकिन ये जो LQ होती है इनमें ये चक्कर होता है कि पिछला रूलर लगता है और आगे फिर लगता है ताकि वो एडजस्टेबल हो जाए। क्योंकि इसकी पुल्ली होती है, इसमें मोटर होती है, तो इस वजह से ना ये मुश्किल होता है। तो इसको हमने फिक्स कर दिया था और आप देख सकते हैं इस व्लॉग में आपको सब कुछ डिटेल से बता दिया था। फाइनल हमारा काम कंप्लीट हो गया था और हम काम कंप्लीट करके निकल गए थे और घर पे आके व्लॉग को एंड करते हैं। तो अगर आज का व्लॉग आपको अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा, बेल आइकन को ऑल पे कीजिएगा ताकि मेरी नई आने वाली वीडियो के तमाम नोटिफिकेशन आपको मिलते रहे और अपडेट मिलते रहे। आप मज़ीद कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आज का व्लॉग आपको कैसा लगा। अच्छा लगा हो तो ज़रूर कमेंट करिएगा और शेयर कीजिएगा अपने दोस्तों के साथ। बाकी नेक्स्ट व्लॉग में मिलते हैं, तब तक ये अपना ख्याल रखिएगा, दुआओं में याद रखिएगा।